हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्शन फार्मेसी पर आप सभी का वेलकम है। सो फ्रेंड, टुडे वी विल डिस्कस अबाउट सोनाकफ टी सिरप। सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं सोनाकफ टी सिरप के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे सबसे पहले इसके बेसिक यूज़ के बारे में कि इसको हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, और सेकेंड हम जानेंगे कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं हमारी बॉडी पर, और लास्ट हम जानेंगे इसके वर्क के बारे में कि ये इसका क्या वर्क रहता है और किस तरह से वर्क करती है। ये कह सकते हैं खांसी को जड़ से ख़त्म करने वाली सिरप या खांसी को तुरंत राहत देने वाली सिरप। तो इन सभी टॉपिक को आगे हम कवर करेंगे इस वीडियो में। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को। सो गाइस, सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके वर्क के बारे में कि सोनाकफ डी जो सिरप होती है वो किस तरह से वर्क करती है। तो सोनाकफ डी बेसिकली ये 3 मेडिसिन के कॉम्बिनेशन से मिलकर के बनी होती है। और इसके अंदर जो मेडिसिन सबसे पहली होती है हमारे पास क्लोरफेनामाइन मलेट होती है, और सेकेंड हमारे पास है क्लोरफेनामाइन होती है, और हाइड्रोब्रोमाइड जो कि ड्राई कफ में हमें रिलीफ देता है। फिनाइल फ्राइन एक कंजक्शन है जो कि नैरो स्मॉल ब्लड वेसल्स को प्रोवाइडिंग रिलीफ फ्रॉम द कंजक्शन और स्टेफनेस। ये नाक बंद होना या नाक का बंद हो जाना होने की प्रॉब्लम से हमें रिलीफ दिलाता है। और क्लोरफेनामाइन मिलेट एक एंटी एलर्जिक है जो कि नाक का बहना, छींक आना या आंखों से पानी का गिरना इन सब से राहत दिलाता है। और डेक्स्ट्रोमेथासोन जो होती है हाइड्रोब्रोमाइड एक कफ सेपरवेसेंट है। तो ये हमने आपको बेसिक यूज इसके बेसिक जो वर्क होता है वो हमने आपको बता दिया है कि सोनाकफ डी का जो बेसिक वर्क यही होता है जो हमने आपको बताया है। सो अब नेक्स्ट हम जानेंगे कि इसके सोनाकफ डी के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो कि इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट होते हैं वो हम जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो साइड इफ़ेक्ट रहता है पेशेंट में देखा जाता है, अधिकतर बताते हैं कि नोज़िया यानी कि जी मचलाता है इस सिरप को पीने के बाद में, और वॉमिटिंग भी हो सकती हैं, लॉस ऑफ एपेटाइट हो जाता है, और कभी कभी क्या होता है कि सर भारी सा होता है यानी कि सर में हल्का सा दर्द सा भी देखा जाता है। ये बहुत ही रेयर केस होते हैं कि इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत कम होते हैं वैसे तो बेसिकली। सो अब हम जानते हैं कि जो सोनाकफ टी सिरप है इसके बेसिक यूज़ के बारे में कि इसका क्या यूज़ हो सकता है। सोनाकफ डी जो हम यूज़ इन द ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ, हम सोनाकफ डी को ड्राई कफ में यूज़ कर सकते हैं। यानी मान लीजिए यार किसी पेशेंट को सूखी खांसी अगर हो रही हो, बिना बलगम वाली अगर खांसी हो रही हो, ड्राई कफ हो रही हो, तो उस कंडीशन में आप ये सोनाकफ डी जो सिरप है उसको प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ऐसी हमारी वीडियो देखते रहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।